हेलो फ्रेंड्स, तो ये है बोट का 550 मॉडल का स्पीकर। इसका चार्जिंग पोर्ट खराब हो गया था, तो मैं कुछ जुगाड़ लगा के उसको खोल दिया और उसका जो बैटरी पॉइंट डायरेक्ट पावर सप्लाई को सोल्डर करके बाहर ले आया, ताकि मैं उसका बैटरी ऐड करके बैटरी का कैपेसिटी बढ़ा सकता हूँ और बाहर से चार्ज भी कर सकता हूँ। तो अभी एक चार्जर बनाना है, तो चार्जर के लिए ये कि है लिथियम आयन बैटरी का चार्जिंग मॉड्यूल, जो कि कोई भी टाइप सी मोबाइल चार्जर से चार्ज कर सकते हैं। तो हमारा जुगाड़ काम कर गया और बैटरी फुल चार्ज हो गया। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब फॉर न्यू वीडियोस।